जाने को तरफ हो जाए। एक पेन जो मनीष में वापस कर दूंगी। मिला दो उसको, मिला दो। रेडी। नमस्कार दोस्तों, आज हमने खबरों में देखा है कि भारतीय जनता पार्टी के एक नेता कैलाश विजयवर्गीय जी ने एक इस तरह का बयान दिया जिससे ऐसा लगता है कि देश में लोग क्या खा रहे हैं उस पर भी सरकार की नज़र है। उन्होंने अपने बयान में ये कहा है कि उनके घर में कुछ ऐसे लोग कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं कि वो कुछ अजीब सा भोजन खा रहे हैं जिससे लगता है कि ये लोग इन्फिल्ट्रेटर्स हैं, घुसपैठिए हैं, बांग्लादेश से हैं। खबरों में ये बात आई है कि जिस भोजन का नाम वो ले रहे हैं वो हम सब इस देश में आज से नहीं बहुत सालों से खा रहे हैं, पोहा। सवाल ये है, हम बार बार कांग्रेस पार्टी की तरफ से कह रहे हैं कि एनपीआर का एक कंटेंट भी है और एक कॉन्टेक्स्ट भी है जो चिदंबरम जी ने कहा है। कंटेंट क्या है आप सबको मालूम है कि माता पिता कहाँ रहते हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ था, इन सब एडिशनल फील्ड्स के अलावा जो इस सरकार और भारतीय जनता पार्टी की सोच है, भय वहाँ से शुरू होता है एनपीआर को लेकर। अगर भारतीय जनता पार्टी के एक वरिष्ठ नेता इस तरह का बयान कर सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन लेबर क्या खाना खा रही है, उस खाने को देखकर उनको लगता है कि वो घुसपैठिए हैं, तो आप सोच सकते हैं या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर एनपीआर हुआ जिस तरह से एनआरसी आसाम में हुआ तो देश में आम जनता का क्या हाल होगा। आज सिटीजनशिप को लेकर कौन फॉरेनर है, कौन इस देश का है, कौन इस देश के बाहर गैर कानूनी तरीके से आया है, इस पर बयान करने से पहले भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता ने एक बार भी सोचा नहीं कि उनके बयान का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा लोगों पर। हमें दुख है कि भारतीय जनता पार्टी की यही सोच है जिसकी वजह से देश में लोग एनपीआर से डर रहे हैं। हम उसको कंडेम करते हैं इस कमेंट को, और ये मैं ज़रूर कहूँगी आज कांग्रेस पार्टी की तरफ से, इन्हीं बयानों की वजह से ये देश की जनता इस सरकार पर विश्वास नहीं करना चाहती कि एनपीआर एक सेंसस की तरह कोई एक्सरसाइज होगा, बल्कि ये प्रोफाइलिंग का काम करेगी। ये प्रोफाइलिंग का काम करेगी, चाहे वो रिलीजियस हो, चाहे वो किसी कम्युनिटी की हो, चाहे किसी की भाषा की हो। और अब ये बात भी तय हो गया है कि वो इंसान भोजन में क्या खा रहा है उसकी भी प्रोफाइलिंग ये सरकार करेगी। वी कंडेम दिस, एंड In English, I would like to reiterate what I am saying. The statement that Mr. Vijayvargiya ji has reportedly made about some construction workers who are working at his residence, about how he has connected the food of the construction worker
to his nationality and called him an infiltrator. We have consistently said that conducting a census in India is not a new phenomena. Yes, there is a mention of the NPR in the citizenship rules, but that has a content and a context that makes the entire exercise suspicious at this point of time, given the circumstances in the nation. If a responsible senior leader of the Bharatiya Janata Party like Mr. Vijayvargiya can today declare someone as a foreigner infiltrator because he or she is having poha, a flat rice if you like, that's what's been reported. If you can profile a person's nationality and connect it to national security, this is the reason why we are saying that this government will use NPR for profiling people. This is the way we suspect the government will conduct the NPR to do profiling on the basis of religion, on the basis of community, on the basis of language, and now even food. It's an irresponsible statement. The country is in turmoil on many issues, and this is a statement which has been deliberately made to instill fear in the common man. And let me say that we have consistently said that the poor will suffer, and this statement of Mr. Vijayvargiya further only reiterates what we are saying, because he is after all pointing a finger to a person who's a basic construction site worker. We condemn his statement and we reiterate our concerns about the manner in which this government is likely to conduct the NPR in the country by profiling people on different bases, which should not be the criteria in a NPR process. If anybody has any questions, I'll be happy to answer it. See, Kailash Vijayvargiya ji is a senior general secretary of the Bharatiya Janata Party in charge of West Bengal, I think. And a statement coming from such a senior leader, which is actually creating fear in the minds of the people, instilling fears in the mind of the people, he should apologize to the nation. And Bharatiya Janata Party, who at the drop of a hat holds a press meet on irrelevant issues to divert the attention of the nation, they should hold a press meet and apologize for this statement. They should clarify this statement and retract this statement, because this is condemnable. This is deliberately being done to instill fear in the people of the country. And it is very unfortunate that the Bharatiya Janata Party is silent on this issue, which means that he must have been instructed to talk in this manner, and the top leadership of the Bharatiya Janata Party is definitely complicit in this. That's what I think. Anybody else? देखिए, मेरा नाम उस स्टार कैंपेनर की लिस्ट में है, आपने देखा होगा, फ्रंटल हेड्स का है. ऐसे कई बार होता है कि सबका नाम स्टार कैंपेनर्स लिस्ट में नहीं डाला जाता, पर मैं कम से कम 100-150 उदाहरण दे सकती हूँ कि नाम स्टार कैंपेनर लिस्ट में ना होने से किसी का गुरुत्व कम नहीं होता. आज दिल्ली के चुनाव में जो सबसे बड़ा हमारा कैंपेन है, जो प्लेटफॉर्म है, वो यही है कि शीला दीक्षित जी ने दिल्ली को, जिस तरह से दिल्ली का विकास किया था,
जिस तरह से दिल्ली में काम किया था, मेट्रो हो, ब्रिजेस हो, कॉमनवेल्थ के वक्त जितना भी काम हुआ था उसके पहले और उसके बाद, दैट इज आवर बिगेस्ट प्लेटफॉर्म फॉर दिल्ली कैंपेन. इसलिए इस चुनाव में द स्पिरिट ऑफ शीला दीक्षित जी इज इन दिस दिल्ली कैंपेन. द बेसिस आर क्रेडिबिलिटी इन गवर्नेंस कम्स फ्रॉम द रूल ऑफ शीला दीक्षित जी. और मैं संदीप दीक्षित जी को जितना जानती हूँ, उनके साथ मैंने मध्य प्रदेश अलग अलग राज्यों में काम किया है. संदीप दीक्षित जी इज अ हार्डकोर कांग्रेस सोल्जर और मुझे उन पर इतना विश्वास है कि वो बिना पद के दिल्ली कांग्रेस के लिए मेहनत करेंगे, ये मेरा मानना है. NPR हमारे देश के कानून में लिखा हुआ है कि NPR होना है और 2011 में हमने NPR कुछ स्टेट्स में किया था, जो चिदंबरम जी ने पहले भी एक प्रेस मीट में समझा के कहा था. फिर भी मैं कहती हूँ कि NPR इज़ अ पार्ट ऑफ द लॉ ऑफ दिस कंट्री, पर सरकार का जो उद्देश्य है उस पर हमें संदेह है. वी आर सस्पिशियस ऑफ द इंटेंशन ऑफ द गवर्नमेंट और कैलाश विजयवर्गीय जी के बयान से ये बिल्कुल शत प्रतिशत ये साबित हो गया है कि उनके इरादे नेक नहीं है. NPR के कानून में कोई गलती नहीं है, पर सरकार के जो नेतागण हैं, भारतीय जनता पार्टी के जो लीडर्स हैं, उनका उद्देश्य गलत है. और इस उद्देश्य से अगर NPR होगा, मैं फिर कह रही हूँ कि उसके माध्यम से वो आम जनता का प्रोफाइलिंग करेंगे, चाहे वो रिलीजियस हो, चाहे वो लैंग्वेज हो. और विजयवर्गीय जी के बयान से ये भी तय है कि हम क्या खाते हैं, कहीं उसके ऊपर निर्भर करके NPR में प्रोफाइलिंग ना करे ये सरकार. दीज आर आवर एप्रीहेंशंस. And Vijayvargiya ji's statement only establishes our apprehensions as being real, and it is beyond doubt that they will misuse the NPR. See, Mr. Chidambaram's statement is crystal clear that in 2011, when the census was due, there was a proposal to do an NPR which would lead into the census, and it is the census office which even started the NPR, and it was done in some states. So NPR is part of the citizenship, I think the rules under the Citizenship Act. But the question is the kind of fields that this government is seeking to now include in the NPR form give sufficient cause for concern. Where was your father born? Where was your mother born? Whereas in an NPR process, it is the usual place of residence that is relevant. So clearly, they are changing the very nature of the NPR. So NPR will be, we suspect, because of the intention of this government, a botched up NCR disguised or named NPR. That is our view. We have said it repeatedly. Census is not a new phenomena. It has happened on many occasions, but the context and the content, and the context has become even more apparent after what Mr. Vijayvargiya has said. And the content, as you know, has no relevance to NPR and census, like the parents' place of residence. These things are irrelevant generally to an NPR. So clearly the intention of the government is a disguised form of NRC. Wealth profiling may take place in the name of caste, community, religion, language. That is our apprehension. It is a real apprehension. कौन से साल में?
देखिए मुझे दुख इस बात का है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो लोग आसाम के राजनीति पे टिप्पणी करते हैं वो या तो आसाम कभी गए नहीं और आसाम के इतिहास को भी उन्होंने नहीं पढ़ा है। 1985 में आसाम एकॉर्ड हुआ था और आसाम एकॉर्ड में एनआरसी का कहीं मेंशन नहीं है। ये टिप्पणी भारतीय जनता पार्टी के जिस नेता ने की है वो अपने ही गिरिबान में झांक के देखे कि डॉक्टर हेमंत विश्व शर्मा खुद बार बार एनआरसी के बारे में क्या कह रहे हैं, आसाम एकॉर्ड के बारे में क्या कह रहे हैं। एनआरसी वॉज अ सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एक्सरसाइज, वी ऑल नो दैट, बट द भारतीय जनता पार्टी गवर्नमेंट इन आसाम हैज मेड अ कंप्लीट मेस ऑफ दैट एनआरसी और इट इज टोटली इनकरेक्ट दैट इट इज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी जी हु केम अप विद द एनआरसी आइडिया। मैंने तो आसाम एकॉर्ड काफ़ी बारी पढ़ा है, वहाँ एनआरसी तो कहीं मेंशन नहीं है। अगर आप लोग को मिलता है तो ज़रूर दिखाइएगा मुझे, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद।